नमस्कार, इजी आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, हम पत्ता अजवाइन का इस्तेमाल सर्दी खांसी के लिए कैसे कर सकते हैं? इस सवाल पर डॉक्टर सुदर्शन का कहना है कि पत्ता अजवाइन को आयुर्वेद में पर्णयवानी के नाम से जाना जाता है। इसे भारतीय मिंट भी कहा जाता है। इसका वानस्पतिक नाम प्लेक्ट्रैंथस एबॉयनिकस है और यह लैबिएटिए परिवार से संबंधित है। आयुर्वेद में इस पौधे का उल्लेख खांसी, दमा, सिर दर्द, अपच, दस्त और आंतों के कीड़े के इलाज के लिए किया गया है। द्रव्य गुण विज्ञान के अनुसार पत्ता अजवाइन के गुण है तीक्ष्णा पर्णयवान्योष्णा कटुतिक्ता रसे लघुः दीपनी पाचनी रुच्या मलसंग्राहिणी परम, जिसका अर्थ है कि पत्ता अजवाइन तीक्ष्णा यानी ऊतकों में गहराई से प्रवेश करता है, उष्णा यानी शक्ति में गर्म, कटुतिक्ता रसे यानी स्वाद में तीखा और कड़वा, लघु यानी आसानी से पच जाता है, दीपनी यानी वायुनाशक, पाचनी मतलब पाचक, रुच्या यानी स्वाद बढ़ाता है, मल संग्राहिणी अर्थात मल की मात्रा को बढ़ाता है। प्रश्न की बात करें तो सर्दी खांसी के लिए इसके उपयोग का सही तरीका क्या है? पत्ता अजवाइन की पत्तियों को कुचलकर रस एकत्रित करना चाहिए। यह ताजा रस 5 मिलीलीटर की मात्रा में शहद के साथ मिलाकर खांसी, सर्दी और राइनाइटिस के इलाज के लिए दिया जाना चाहिए। कुछ लोग इसके पत्तों को एक थाली में गर्म करके उसमें से रस निकालकर शहद के साथ पिलाते हैं। पत्ता अजवाइन की जीवाणुरोधी गतिविधि पर एक शोध अध्ययन किया गया है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आयुर्वेद के और रहस्यों को जानने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए। आयुर्वेद के बारे में अधिक जानकारी पाने की इच्छा है तो अंग्रेजी में हमारी साप्ताहिक ऑनलाइन कक्षाओं में शामिल होने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर भेंट कर सकते हैं। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।